एक बात मेरी समझ में नहीं आती। अगर ये वाकई इतना ही सुपर एडवांस्ड रोबोट है तो ये हमेशा ये खटारा गाड़ी बनने में क्यों लगा रहता है? अरे आज सारा मजा किरकिरा कर दिया। देखा, नाराज कर दिया ना, चली गई। कमाल है, ये सब बोलने की क्या जरूरत थी? इस गाड़ी का दिल बहुत नाजुक है। मेरे 40,000 रुपए 4 पहियों पे चले गए।